what's up this guys and night shootout and then proper Indore of cities beautiful place of this बहुत बढ़िया see you live this videos on tab नाइट सुपर हिट 12 बजे के 4 मिनट का नाइट शूटआउट है एंड देन इंदौर प्लेस ये एक प्लेस ऑफ न्यू ऑफ आर्टिस्ट ऑफ 15 अगस्त एंड देन दिस 15 अगस्त का माहौल है इंदौर में काफ़ी तरीके से बहुत ही बेहतरीन तरीके से एंड देन जगह जगह लोकेशन जाना जगह जगह शूट आउट कुछ अच्छे तरीके से है एंड देन आप व्यू देख रहे होंगे ना रात का व्यू कितना ब्यूटीफुल दिस लोकेशन ऑफ इंदौर एंड देन स्टेशन के पास जो कि नेहरू पुल बोला जाता है जिसको काफ़ी अच्छा लोकेशन हो रहा है बहुत ही अच्छी है एंड लाइटिंग वेरी ब्यूटीफुल ऑन दिस सिटी इंदौर गाइस व्हाट्सअप गाइस रात के 11:26 हो चुके हैं एंड देन अभी मैं ग्रुप का रेस्टोरेंट पे खड़ा हूँ जो कि अपना कुछ एरिया है कुछ नाम याद नहीं है देन कमेंट में बताओ कि कौन सा ग्रुप है और इंदौर में कौन सी लोकेशन पे कुछ समझ में नहीं आ रहा है आपको पीछे का व्यू दिखाता हूँ ग्रुप है रेस्टोरेंट का बट किस टाइप का है रेस्टोरेंट तो काफ़ी अच्छा बट उसकी लोकेशन में मिल गया एंड देन का ग्रुप का लोकेशन एंड देन रेस्टोरेंट का नाम ये प्लीज़ मेरे को कमेंट में बताओ कि ये कौन सी लोकेशन पे देखो काफ़ी जगह से भूल चुका हूँ कमेंट में बताइए कि ये लोकेशन कहाँ की है।